अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की वीडियो है जी वॉशिंग मशीन का ये जो ड्रेन वाल है इसकी लीकेज है। पहली एक वीडियो मैं बनाई थी वो ड्रेन जो वाल था वो चूड़ी वाला था और ये है जो स्क्रू लगे हुए हैं इसकी साइड पे। तो इसका मसला भी बड़ा अजीब व गरीब है। वीडियो को ज़रूर देखें, एंड तक देखें, आपको समझ आएगी और आप अपने घर में वॉशिंग मशीन का ये ड्रायर का किसी का भी जो ये ड्रेन वाल है ख़ुद रिपेयर कर सकते हैं। कोई इतनी बड़ी मुश्किल नहीं है। ये देखें, पानी जब मैंने इसको भरा तो उसके बावजूद भी इसका पानी रुक नहीं रहा है। हल्का हल्का पानी हर वक्त इसका निकलता रहता है। तो इसके अंदर जो रग सील लगी हुई होती है ये प्लास्टिक की, इसको चेक करना है। और इसका अंदर स्प्रिंग होता है, 2-3 चीज़ें इसकी होती हैं जिसको चेक करना है। तो खोलने से पहले ये है कि ये देखें अभी इसमें पानी है। पहले तो मैं इसको पानी खाली कर लूँ। ये देखें अभी पानी निकलेगा थोड़ा सा। ये इसको खाली करना है दोबारा लगा के। ये अभी पानी खाली हो गया बिल्कुल इसमें से, और अब इसको खोलना है। हल्का सा इसको बाहर की तरफ धकेलेंगे, ये बाहर आ जाएगा, खुल जाएगा। बस इसको खोल के इसके अंदर ये देखें, ये इसकी सील होती है जो पानी को रोकती है। एक तो ज़्यादातर इसमें ये होती है, ये फट जाती है। इसको चेक करना है सबसे पहले। ये देखें मैं चेक कर रहा हूँ, इसको चेक करें। अगर ये फटी हुई नहीं है तो फिर इसका स्प्रिंग होगा, या ये अंदर जो ये जगह होती है इसमें कचरा आ जाता है, अक्सर कचरा फंस जाता है, कुछ धागे वगैरह ये जमा हो जाते हैं। तो इसको भी निकालना है। इन सब को आपने साफ़ करके फिर इसको ये इसके अंदर से ये जो इसकी रबड़ है, ये सील है, इसको भी साफ़ करना है। तो ये तो बज़ाहिर सारा कुछ ठीक है, अंदर से भी साफ़ था। तो अब देखते हैं इसमें मसला क्या है। ये देखें, मसला इसका ये है कि ये वापस नहीं जा रहा है। ये देखें, ये वापस जाना चाहिए। जब इसको वाल को बंद करना है तो इसको वापस जाना चाहिए। ये जा नहीं रहा है, स्प्रिंग वापस फंस जाता है, जिसकी वजह से ये वाल ये सील अपनी जगह पे बैठती नहीं है, इससे खुला रहता है ये देखें, ये अभी मसला इसका यहाँ पे है। ये जरी बनी हुई है, ये जरी जो है आउट थी, ये जो है ना लकीर सी बनी हुई है, स्लाइड से अंदर से बनी है, ये आउट थी, इसकी जगह से अपनी जगह पे बैठ नहीं रही थी, जिसकी वजह से वाल फंस जाता था। ये देखें अभी ये मसला यहाँ पे है। ये इसको वापस आना चाहिए, हर हाल में वापस आना चाहिए, अपनी जगह पे बैठना चाहिए। ये जबकि ये वापस नहीं आ रहा है, ये इस तरह इसको वापस आना चाहिए। देखें, जब ये डोरी ऊपर की तरफ जाएगी, इसकी जो रस्सी है इस तरह, ये देखें, ये इसको वापस आना चाहिए, ये वापस नहीं आ रहा है। यहाँ पे इसकी जो ये जरी सी बनी हुई है ये आउट हो गई थी, यानी कि ये अपनी जगह से निकल गई थी। ये इस तरह होना चाहिए। जब आप रस्सी छोड़ेंगे, ऊपर से बटन को घुमाएंगे, ड्रेन से हटाएंगे, तो ये अपनी जगह पे वापस जाना चाहिए। अब इसमें यही मसला था, ये इसका जो है जो स्प्रिंग है वो वापस नहीं जा रहा था। अभी इसको मैंने अपनी जगह पे फिक्स कर दिया। अभी इसको मैं लगा के चेक करता हूँ। बस इतनी एहतियात करें कि ये तरीके से अपनी जगह इसका जो लॉक है ये बैठ जाए। ये लॉक वाला है, एक जो आता है वो चूड़ी वाला होता है, वो आसान होता है, ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। ये देखें, ये अभी चेक कर रहा हूँ मैं, बिल्कुल ठीक है। अभी डोरी जो इसकी वापस जा रही है, ये देखें, ये फुल जा रही है, पहले नहीं जा रही थी फुल। तो ये अभी ये इसका मसला ये ख़त्म हो जाएगा। अभी मैं स्क्रू लगा के पानी डाल के चेक करता हूँ। और दूसरा ये है कि इसका रूटर प्लेट का जो है उसको भी साथ चेक कर लें, खोल के एक दफ़ा ज़रूर चेक किया करें। इसी के साथ कि उसके नीचे कचरा आता है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से भी ये वाल जो है अक्सर बंद हो जाते हैं।
ये इसको रोटर प्लेट को भी ऊपर से खोल लेते हैं। इसके नीचे भी काफ़ी कचरा होता है, उसको भी एक दफ़ा साफ़ कर लें। जब भी ये आप वाल को खोलें, इसकी सफाई करें तो साथ में इसको भी ज़रूर साफ़ कर लिया करें। ये आपके घर का सारा जो मसला होगा या रूटर जो ख़राब होगा इसी वजह से होगा। ये देखें, ये कचरे से भरा हुआ, कितना गंद है इसके नीचे। तो इसको कपड़े से साफ़ कर लें। इसमें ये देखें कोई गोल गोल से ये मोती वगैरह भी बीच में फंसे हुए हैं, जो कपड़ों के साथ अक्सर लगे होते हैं बच्चों के, वो भी इसमें फंस गए हैं नीचे। तो एक तो ये रूटर प्लेट भी अच्छी पूरी तरह से नहीं घूम रही थी। दोबारा मैंने इसके ऊपर रूटर प्लेट लगा दी। अभी इसको चलाना है। इसमें अभी पानी डाल के अभी मैं आपको चेक कराता हूँ। ये बिल्कुल अभी ये देखें गंदा पानी पहले निकाला, थोड़ा सा कचरा। अभी इसको बंद करेंगे वाल को। ये ड्रेन वाल है, अभी इसको ऑफ़ करना है मैंने। ये देखें ड्रेन पे है, ये ऑफ़ पे आ गया, पानी से भरा हुआ है अभी। और ये बिल्कुल बंद है जी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अस्सलाम वालेकुम।